शारणीय के जंगल में हम सबको पता है अठासी हजार सिमलियों इकट्ठा होके सुत जी से प्रश्न कर नारायण नमस्कृत नरम जेतम सरस्वती व्यासन

वडे च काधुपृष्ठमाभागा लोकानाितकारका सर्वशास्त्रयत्सारम् लोकोनां रक्षे शोधक ऋषियों ऋषियों को प्रश्न कर रहे हैं कि हमने आपके मुंह से बहुत सारे पुराण सुने हमने शिव कथा सुनी हमने भागवत कथा सुनी हमने वारा चरित्र देखा मत मतभयम देवृय चतुष्ट मुस्कानी पुराण हमने आपके मुंह से बहुत सारे पुराण सुने मगर फिर भी हमारे काल को अभी तक तृप्ति नहीं हुई अभी हमें ऐसा ही हो रहा है कि हम सुनते ही जाए हम सुनते ही जाए हम सुनते, ही जाए। हम सुनते... और मेरे भाई बहन एक बात में आपको बताऊ का कल्याण करना है तो मछली बिना जल नहीं रह सकती जैसे ही मछली को जल से निकाला जाए तो अपने देह का त्याग कर देती है वैसे ही हमारे जीवन में से यदि सत्कर्म निकल जाए हमारे जीवन में से कथा श्रवण निकल जाए हमारे जीवन में से आध्यात्म निकल जाए तो कुंता की जैसे हमारा प्राण निकल जाना चाहिए हमारे जीवन से सके। और मैं साधुवाद देता हूं हमारी बहन को सीता बहन को मैं बात बताऊ आपको साहब एक कली काल के अंदर एक कलियुग के अंदर एक कंपटीशन के जमाने में अपने सास और अपने ससुर और खास करके माझी के आरोग्य के सद्भाव से कि भाई उसकी सेहत अच्छी हो उसकी उम्र लंबी बने ऐसा निश्चय करके अपने मन से श्रीमद देवी भागवत करने की कथा करने की जो बहु सोचे ना तो हम हजार साल तक एक हजार मुंह से उसकी तारीफ बखान करें मगर फिर भी कम रहेगा साहब ये बात थोड़ी सासु अत्य सासू मना करे न। तो रोटलो नहीं देता है ना तो पहले ट्रेन में जा रही थी ना तो दोनों में फ्रेंडशिप हो गई दोनों बहनों में अलग अलग गांव की थी बाद में एक पहली बहन ने दूसरी बहन जी को पूछा की तेरी सास है सासू मां है तो सामने वाली बोली कि नहीं सासू मां नहीं है गुजर गई तो पूछने वाली बहन रोने लगी सीता बहन सामने वाली तो वो बोले कि सास मेरी गुजर गई है तो तू क्यों रो रही है तब तो वो बोली कि मेरी सास अभी जिंदा है इसीलिए रो रही है तो के बात छी तारी मरी गई પોતાની માં માટે તો કરે સાહેબ સાંભળજો હજુ કહું છું આપણે માતા હે મગર પુરુષ હો યા સ્ત્રી के लिए ऐसा संकल्प करे उसका जीवन धन्य है साहब उसकी जनता को धन्य है उसकी कुल परंपरा को धन्य है उसकी खानदानी को धन्य है उसके उसके पूरे फैमिली को साधुवाद है एक छोटी बात नहीं है एक घड़ी आधी घड़ी आधी में बुनियाद हरी भगवान अनंत है और भगवान की कथा भी किसी कथा सुनाओ हमारा आत्म का कल्याण हो व्यक्ति ही मन वचन कर्म से धन्य हो जाए मुक्ति का द्वार उसके लिए खुल जाए ऐसी कोई कथा सुन और आत्मा का कल्याण तो सबको करना ही है ना कोई भी व्यक्ति कामी हो क्रोधी हो लोभी क्रोध भक्ति कटु बोलने वाला ब्रह्मघाती मां बाप का अनादर करने वाला व्यभिचारी मित्रद्रोहीटिल आतंकवाद करने वाला व्यक्ति छल विश्वासघाती आग लगाने वाला किसी के घर के अंदर आग लगाने वाला ब्रह्मघाती कोई भी व्यक्ति यदि पांच मिनट के अंदर लिए भी सिर्फ फाइव मिनट्स एक कथा पंडाल के अंदर आ जाएगा ना उसका कल्याण हो जाएगा मेरे भाई बहन कैसा भी सोचने वाला व्यक्ति हो अचव जो कथा भंडाल में आ जाएगा उसका कल्याण हो जाएगा और हमारा कल्याण हमें ही करना है कौड़े करवाना चाहिए हमें करना है तमें भावे बज भगवान जीवन थोड़ू रो तमें भावे बजिलो भगवान जीवन थोड़ो रो हमें भावे बदलो भगवान जीवन थोड़ू रो या Gracias. The top,

I hope we know दिए थोड़ा दिए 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 वन दो दो दिए थोड़ा ो ¡Muy ¡Oh! yeah hey. माने भावे भजो मान भावे भजो चलो चलो भग